Dear electronic students, welcome back to सिंगल स्टेज ट्रांजिस्टर एम्पलीफायर सीरीज। लास्ट क्लास में हमने ट्रांजिस्टर एम्पलीफायर के प्रैक्टिकल सर्किट को समझा था। अब उस प्रैक्टिकल सर्किट की एनालिसिस करने के लिए हमें डीसी और एसी इक्विवेलेंट सर्किट बनाने पड़ेंगे, बिकॉज वी हैव टू डू द एनालिसिस ऑफ द सर्किट फॉर डीसी एंड फॉर एसी सेपरेटली। तो सेपरेट एनालिसिस के लिए सेपरेटली इक्विवेलेंट सर्किट्स बनाएंगे। So before we actually do the analysis or the diagram of draw the diagram of the equivalent circuits, सबसे पहले मैं जो हमारा complete एक प्रैक्टिकल सर्किट है उसको एक बार रिकॉल करते हुए ड्रॉ करूँगा। तो ये था मेरा एक बीजेटी का एनपीएन ट्रांजिस्टर। ये एक रिकॉल है आपके लिए, एक रेफर माई लास्ट क्लास। यहाँ कलेक्टर रेजिस्टेंस लगाया जाता है, ये बेस वाला साइड हो गया, ये एमीटर वाला साइड हो गया। तो बैटरी जो कनेक्ट करूँगा VCC से वही वाला एक R1 रेजिस्टेंस के माध्यम से और R2 रेजिस्टेंस के माध्यम से मैं पोटेंशियल डिवाइडर बायसिंग करूँगा इस साइड को, और फिर ये जो RE है वो कनेक्ट करूँगा एमीटर से और इनको अर्थिंग कर दूँगा। ये मेरा DC वाला हिस्सा मैंने ड्रॉ कर दिया। अब मैं चूँकि एक AC इनपुट देना चाहता हूँ यहाँ से, तो AC इनपुट को डायरेक्टली ना देकर मैं कैपेसिटर के थ्रू देता था, याद आ गया होगा आपको। और यहाँ पे जो लोड में आउटपुट में लगाने वाला हूँ इसका भी अपना कुछ रेजिस्टेंस होगा RL, इसको भी अर्थ करूँगा। तो ये भी एक कैपेसिटर के माध्यम से के थ्रू वाया एक कैपेसिटर में देता था। इस कैपेसिटर का नाम मैंने रखा था सीन, इस कैपेसिटर का नाम CL, और यहाँ पे भी एक बाईपास कैपेसिटर मुझे लगाना पड़ता है इसके पैरेलल में, बिकॉज ऑफ द रीजन्स वी हैव डिस्कस्ड अर्लियर इन द लास्ट क्लास। इसका नाम मैंने दिया था CE, एमीटर से कनेक्टेड है, इसका नाम है एमीटर CE, बट इसका पूरा नाम है एमीटर बाईपास कैपेसिटर। क्या सिग्निफिकेंस है, रेफर माई लास्ट क्लास। सो देयर आर 3 कैपेसिटेंसेस आल्सो कनेक्टेड इन दिस कंप्लीट सर्किट ऑफ द ट्रांजिस्टर एम्पलीफायर। बट जब इसकी पूरी एनालिसिस करेंगे, गेन एनालिसिस करेंगे, फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स एनालिसिस, जो भी एनालिसिस हमें करनी है उसके लिए हमें साइमल्टेनियसली VCC को ध्यान में रखते हुए, और ये Vin है मेरा, ऑब्वियसली ये मेरा AC इनपुट है ना, AC इनपुट। तो मस्ट माइंड इट, देयर आर 2 टाइप्स ऑफ सिग्नल्स वर्किंग ओवर हेयर, वन DC जो कि एक DC है और ये मेरा AC है। तो AC DC का एनालिसिस कभी भी एक साथ नहीं किया जाता है, नॉर्मली भी नहीं किया जाता, और ये तो ट्रांजिस्टर का एक फंक्शनिंग है, तो यहाँ तो और ज़्यादा दिक्कतें आ सकती है। इसलिए DC की एनालिसिस हम करके रख देंगे, बिकॉज DC की एनालिसिस करने के बाद हमें कांस्टेंट कुछ चीज़ें मिलेंगी, कांस्टेंट बेस करंट, कांस्टेंट कलेक्टर करंट एंड हेंस कांस्टेंट माई एमीटर करंट। इसको नोट डाउन करके मैं रख दूंगा। बट जैसे ही आप AC इनपुट यहाँ से देना शुरू करोगे तब आप में इसमें चेंजेज आएंगे। IB बेस, स्मॉल बेस करंट, मतलब स्मॉल चेंज इन बेस करंट, स्मॉल चेंज इन कलेक्टर करंट एंड हेंस स्मॉल चेंज इन अकॉर्डिंगली इन द एमीटर करंट एज वेल। तो यहाँ पे IB, यहाँ पे IC और यहाँ पे IE, ये सब चीज़ें होंगी। तो ये वाला एनालिसिस मेरा DC एनालिसिस कहलाएगा, ये वाला एनालिसिस मेरा AC एनालिसिस कहलाएगा, ठीक है। तो पहले मैं DC एनालिसिस करूंगा और इसके लिए मैं DC इक्विवेलेंट सर्किट ड्रॉ करूंगा। सो आज के हमारे टॉपिक में कंप्लीट एनालिसिस नहीं करेंगे, आज का हमारा टॉपिक है सिर्फ इक्विवेलेंट सर्किट को समझना, सर्किट डायग्राम को हम ड्रॉ करने की कोशिश करेंगे। तो ठीक है, DC इक्विवेलेंट सर्किट को मैं ड्रॉ करने वाला हूँ। देखिएगा किस तरह से ड्रॉ करेंगे। DC इक्विवेलेंट सर्किट ऑफ ट्रांजिस्टर एम्पलीफायर। तो कंडीशन क्या है DC इक्विवेलेंट सर्किट ड्रॉ करने की, कि सिर्फ DC वोल्टेजेस अपीयर होंगे, AC वोल्टेजेस शॉर्ट सर्किट हो जाते हैं, AC वोल्टेजेस 0 माना जाएगा। तो इसको तो 0 मान लूंगा। तो पहला पॉइंट ये लिखूंगा मैं कि सबसे पहला पॉइंट जो होगा मेरा DC एनालिसिस करने के लिए, DC इक्विवेलेंट सर्किट बनाने के लिए, आई विल मेक ऑल AC सोर्सेस को मैं 0 कर दूंगा, ठीक है। ऑल, यहाँ तो ऑब्वियसली मेरे पास एक ही है, बट इन जनरल में अगर मोर देन 1 भी होता तो इसलिए ऑल वर्ड का यूज किया मैंने, बट यहाँ पे तो एक ही है। तो यहाँ पे जो Vin मेरा AC है वो मेरा 0 हो जाएगा, तो ये शॉर्ट सर्किट हो जाएगा, ठीक है। अभी मैं ड्रॉ करूँगा तो दिखाऊंगा, ठीक है। अब दूसरा चीज़ है, जितने भी मेरे कैपेसिटर है, DC के केस में क्या करता है, कैपेसिटर का क्या काम है, AC को अलाउ करता है बट DC को ब्लॉक करता है। कैपेसिटर ब्लॉक्स DC को ब्लॉक करता है, हम जानते हैं,
ओपन सर्किट की तरह काम करता है। कैपेसिटर विल बिहेव एज ओपन सर्किट। तो हम क्या करेंगे, चूंकि हम डीसी एनालिसिस कर रहे हैं, डीसी इक्विवेलेंट सर्किट की बात कर रहे हैं, तो हम क्या करेंगे, विल ओपन ऑल दी कैपेसिटर जितने भी मेरे को नजर आ रहा है वहां पे सबको मैं ओपन कर दूंगा। ये दो काम मुझे बस करने हैं और रीड्रॉ कर देना है सर्किट। तो आप ही सोचिए कि अगर मैं इस कैपेसिटर को ओपन कर दूं तो ये यहाँ से जो कैपेसिटर है इसके इस साइड वाला कुछ डायग्राम बनाने की मुझे ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। ये शॉर्ट हो या कुछ भी हो, डज नॉट मैटर, बिकॉज इट इज़ नो लॉन्गर कनेक्टेड विद दिस माई मेन सर्किट। मेन पार्ट से इसका कनेक्शन डिस्कनेक्ट कर दिया गया है। उसी तरह से यहाँ से इधर वाला भी पार्ट भी डिस्कनेक्ट हो गया। तो मैं जो डायग्राम ड्रॉ करने वाला हूँ वो क्या करने वाला हूँ, ये वाला पार्ट नहीं ड्रॉ करूँगा, ये वाला पार्ट नहीं ड्रॉ करूँगा। जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड हेयर इटसेल्फ मेन डायग्राम में कि ये जो मेरा कैपेसिटर था इसके लेफ्ट साइड का पार्ट नहीं ड्रॉ होगा, बिकॉज यहाँ से ओपनिंग कर दिया मैंने, ओपन सर्किट कर दिया। यहाँ भी मैंने ओपन सर्किट कर दिया, इसको नहीं ड्रॉ करूँगा। और ये भी ऑब्वियसली मेरे ओपन सर्किट हो जाएगा। ओपन सर्किट का सिंपल मतलब है आर ई के साथ पैरेलल में इसको ड्रॉ नहीं करूँगा। सो सिंपली मैं सी ई को भी ड्रॉ नहीं करूँगा, ये भी मेरा ओपन सर्किट हो जाएगा। सो मेरा जो बचा हुआ डायग्राम है वो बस यही वाला है। ठीक है, आई विल डू फॉर यू, एक मैं चीज़ कर देता हूँ, मैं ये डायग्राम बस ड्रॉ करने वाला हूँ मेरे। ठीक है, ये ऑब्वियसली अर्थिंग रहेगा, डोंट इग्नोर दिस अर्थिंग। तो ये इतना जो ब्लू लाइन के बीच में भी ब्लू सर्किल में जो पार्ट मुझे दिख रहा है वही ड्रॉ करूँगा, बिकॉज मेरे कैपेसिटर्स ओपन हो जाते हैं और मेरा ये शॉर्ट हो जाता है, लेकिन इट्स नो लॉन्गर सिग्निफिकेंट बिकॉज ऑलरेडी यहाँ से ओपन कर दिया, तो इसको शॉर्ट करूँ या नहीं उससे फ़र्क नहीं पड़ता। सो सी माई इक्विवेलेंट सर्किट विल बी वेरी वेरी सिंपल एंड लाइक दिस। ये मेरा हो गया बीजेटी, ये ऑब्वियसली ड्रॉ होगा, ये ड्रॉ होगा, ये भी ड्रॉ होगा, ये भी ड्रॉ होगा, और ये दोनों मिला के मेरा अर्थ हो जाता है। ये दोनों मिला के VCC से कनेक्ट हो जाते हैं। दिस इज माई RC, दिस इज माई R1, दिस इज माई R2 एंड दिस इज माई RE। और यहाँ से कनेक्शन और यहाँ से कनेक्शन ओपन हो गया, यहाँ से ओपन सर्किट है, यहाँ से ओपन सर्किट है। सो दिस इज माई ऑल अबाउट डीसी इक्विवेलेंट सर्किट। और इसकी एनालिसिस करने से हमको ऑब्वियसली Q पॉइंट का IB, Q पॉइंट का IC और Q पॉइंट का IE मिल जाएगा, कोई फर्क नहीं पड़ता। दिस विल बी DC वैल्यूज, और कह सकते हो कांस्टेंट वैल्यूज, कांस्टेंट वैल्यूज मुझे मिल जाएंगे। अब इसकी वैल्यूज को मैं लिख के रख दूंगा क्वेश्चन पॉइंट पे, भैया मेरा इतना इतना IE, इतना इतना IB, इतना इतना IC फ्लो कर रहा है। अब मैं जाके AC इक्विवेलेंट ड्रॉ करूंगा। तो AC इक्विवेलेंट को बहुत ध्यान से देखिएगा, AC इक्विवेलेंट सर्किट। सो एक्चुअल जब हम AC एनालिसिस करते हैं, एक्चुअल जब हम जो भी गेन एनालिसिस करते हैं एक ट्रांजिस्टर एम्पलीफायर का, तो वहाँ पे ये एनालिसिस की ज़रूरत के लिए जो सर्किट हमें ड्रॉ करना पड़ेगा, जो सर्किट हमें समझना वो ये है। आज ये जरूर समझ लीजिए, बिकॉज जो नेक्स्ट क्लास हमारा होगा दैट विल बिलोंग टू द एनालिसिस ऑफ AC सिग्नल फॉर ए ट्रांजिस्टर एम्पलीफायर। एक ट्रांजिस्टर एम्पलीफायर का जो AC एनालिसिस करूँगा, ये वाला पार्ट। ठीक है, तो ये वाला चीज़ मैं AC एनालिसिस जब करूँगा तब मेरा AC इक्विवेलेंट सर्किट का यूज होगा। ये दिस विल बी यूज्ड इन दिस पार्ट। सो ट्राई टू अंडरस्टैंड वेरी अटेंटिवली, इसको ध्यान से समझना है। तो अब यहाँ फिर से रिकॉल करते हैं। ठीक है, एक बार मैं इसको फिर से नीट एंड क्लीन कर देता हूँ आपके लिए। ठीक है, और आपके लिए फिर से ड्रॉ कर देता हूँ जल्दी से मैं। ये आपका जो इक्विवेलेंट सर्किट है, ये सॉरी नोट दिस इज इक्विवेलेंट, दिस इज योर कंप्लीट प्रैक्टिकल सर्किट। ठीक है, ये मेरा R1 था, ये मेरा R2 था, ये मेरा RE है, ये मेरा RC है, और यहाँ पे VCC कनेक्टेड है, और यहाँ पे कैपेसिटेंस के माध्यम से मेरा AC सिग्नल है। ठीक है, ये मेरा अर्थ किया हुआ, ठीक है, दोनों अर्थ किया हुआ, और यहाँ पे मैंने एक कैपेसिटर भी लगाया हुआ जिसका नाम मैंने C दिया हुआ है, ये इसके साथ पैरेलल में है। और यहाँ भी एक कैपेसिटर है जिसके माध्यम से मैं लोड कनेक्ट कर रहा हूँ RL। ठीक है, और इसको ऑब्वियसली अर्थ किया हुआ है। सो समथिंग लाइक दिस, ये मेरा C है, ये मेरा CL है। तो अब क्या हो रहा है, यहाँ पे एक AC इक्विवेलेंट सर्किट आपको बनाना है। अगर आपको एक AC इक्विवेलेंट सर्किट बनाना है तो उसके लिए DC को आपको 0 कर देना होगा, DC को शॉर्ट कर देना होगा। ठीक है, DC को शॉर्ट कर देना होगा, विल इग्नोर दिस DC। सो आप जस्ट यहीं पे समझने की कोशिश करिए कि अगर ये चीज़ बैटरी से जो कनेक्टेड था उसको मैं 0 मान के चल रहा हूँ, इसका मतलब नेसेसरली मैं इसको ग्राउंडिंग करके मान के चल सकता हूँ। आई कैन कंसिडर इट एज
ग्राउंडेड, मेरा R1 भी ग्राउंडेड हो गया और RC भी ग्राउंडेड हो गया, क्योंकि R1 और RC को मैंने बैटरी के क्या पोटेंशियल वाले साइड से, पॉजिटिव साइड से कनेक्ट करके रखा था, वो चीज़ मैंने शॉर्ट कर दिया। तो जब भी आप AC एनालिसिस करोगे इसको जीरो मान के चलोगे, शॉर्ट सर्किट मानोगे। तो पहला काम तो मेरा ये होगा कि R1 भी मेरा ग्राउंडिंग हो जाएगा और RC भी मेरा ग्राउंडिंग हो जाएगा, पहला काम। दूसरा काम कि मेरे जो ये जितने भी कैपेसिटर है दे विल एक्ट एज ए पाथ, मतलब पहले जो ओपन था, डीसी के केस में ओपन था, कैपेसिटर जो होता है वो ओपन सर्किट होता है फॉर डीसी, बट कैपेसिटर जो होगा वो एक पाथ का काम करेगा, एक उसके इन केस ऑफ एसी पाथ मतलब एक कनेक्शन का पाथ का काम करेगा, ये मतलब एक शॉर्ट सर्किट का काम करेगा। हालांकि ये कुछ रेजिस्टेंस ऑफर करेगा, लेकिन हम इतनी वैल्यू रखेंगे, इन प्रिसाइजली स्पीकिंग कैपेसिटेंस की वैल्यू इतनी हाई रखेंगे कि दे विल एक्ट एज शॉर्ट सर्किट। तो इसका समझने की कोशिश करिए, क्या मैं कहना चाहता हूँ कि कुछ जब एसी सिग्नल यहाँ से फ्लो करना शुरू होगा, when we'll consider this complete circuit under AC conditions, AC कंडीशन में जब हम इसको कंसिडरेशन में रखेंगे तो एक AC में क्या करेगा, ये एक शॉर्ट सर्किट का काम करेगा, ये भी शॉर्ट सर्किट का काम करेगा, ये भी शॉर्ट सर्किट का काम करेगा। शॉर्ट सर्किट मतलब कंप्लीट पाथ का काम करेगा, अलाउ करेगा उसके फ्लो को। अभी तक तो ओपन का काम कर रहा था, अब ये शॉर्ट का काम करेगा। सो जस्ट मैं पहला पॉइंट लिखने जा रहा हूँ कि VCC बिकम्स जीरो, और दूसरा पॉइंट all capacitors will act as शॉर्ट सर्किट। इसको समझ लीजिए, शॉर्ट सर्किट की तरह काम करेगा। जितने भी मेरे कैपेसिटर हैं वो शॉर्ट सर्किट की तरह काम करेंगे, नेसेसरीली शॉर्ट सर्किट की तरह मैं इसको यूज करूंगा। आप कह सकते थे सर कनेक्शन दो लेकिन छोटा रेजिस्टेंस हो, बट मैं ऐसा डिजाइनिंग, ऐसा वैल्यूज मैंने प्रीफर किया कि वो शॉर्ट सर्किट की तरह काम करेगा। तो मेरा जो AC इक्विवेलेंट सर्किट है वो मैं बनाने जा रहा हूँ यहाँ पे AC इक्विवेलेंट, ठीक है, शॉर्ट में लिख देते हैं, ठीक है, इक्विवेलेंट सर्किट। AC इक्विवेलेंट सर्किट मेरा कुछ ऐसा दिखेगा, ट्राई टू सी दिस। ये हो गया मेरा ट्रांजिस्टर जिसके साथ मेरा कनेक्शन था, नीचे इधर R2 था, तो R2 मेरा ग्राउंडेड था और RE भी मेरा ग्राउंडेड था, ठीक है। तो इसको मैंने ग्राउंड कर दिया, RE भी मैंने ग्राउंड कर दिया, लेकिन RE को मैं अभी कुछ चेंज करूँगा, ध्यान से देखिएगा अभी। अब यहाँ से समझने की कोशिश करिए यहाँ पे, ठीक है, कि मेरा जो R1 है वो भी मेरा ग्राउंडेड हो गया अब तो, क्योंकि VCC को मैंने जीरो माना है, तो R1 को भी मैं ग्राउंडिंग करूँगा। तो यहाँ से पैरेलल में ही लूँगा, R1 भी मेरा, ये मेरा R1 है, ये मेरा R2 है, ठीक है। अच्छा थोड़ा सा ब्यूटीफुली लिखते हैं इसको, R1 भी मेरा ग्राउंड हो गया, ठीक है। माई R1 ऑल्सो गेट्स ग्राउंडेड, दिस इज माई R1, ये मेरा R1 हो गया। उसके बाद ये मेरा हो गया AC सिग्नल, कर दिया मैंने यहाँ पे इनपुट, V इन मेरा हो गया, ठीक है। अब दूसरा देखिए, RC जो मेरा था, ये जो RC था वो भी ग्राउंड मैंने बताया, RC इज ऑल्सो गेटिंग ग्राउंडेड, क्योंकि ये भी VCC से कनेक्टेड था और VCC शॉर्ट कर दिया मैंने। तो RC जो मैंने यहाँ लिया हुआ है वो यहाँ से निकालूंगा, यहाँ पे RC दिखाऊंगा और इसको भी मैं एक ग्राउंड कर दूंगा। उसके बाद सिमिलरली RL मेरा जो है, RL क्योंकि तो शॉर्ट पाथ हो गया, ये पाथ आगे जाके ग्राउंडेड है, तो इसको आगे जाके पैरेलल में AC के RL भी दिखा दूंगा। ये मेरा RL है, दिस इज ऑल्सो गेट्स ग्राउंडेड, ये भी ग्राउंडिंग हो गया। अब एक ध्यान से समझिएगा इस चीज़ को, मैंने क्या बोला, ये कैपेसिटेंस भी मैंने शॉर्ट कर दिया, ये तो शॉर्ट समझ में आ गया, ये शॉर्ट, ये कैपेसिटेंस शॉर्ट हो गया, तो RE जो होगा वो पैरेलल में 0 ओम के साथ पैरेलल में आ जाएगा। 0 ओम, ये तो 0 ओम का काम करेगा ना यहाँ पे। बेसिकली RE को शॉर्ट कर दिया। व्हाट आई एम सेइंग इज यू टुक वन रेजिस्टेंस और इसको आपने यहाँ से यहाँ शॉर्ट कर दिया। तो कहने का मतलब इस रेजिस्टेंस का क्या पूरा, यहाँ से यहाँ तक के बीच का तो रेजिस्टेंस आपका 0 ही हो गया ना। तो सिंपली RE को मैं जस्ट शॉर्ट सर्किट दिखाऊंगा, मतलब RE एक रेजिस्टेंस की तरह नहीं दिखेगा। अब सिंपली एमीटर से ग्राउंड में डायरेक्ट कनेक्शन दूंगा मैं। अब आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा कि क्यों ये RE तो मैं ड्रॉ ही नहीं, लिखना ही नहीं चाहिए मुझे, सॉरी फॉर राइटिंग दिस, कुछ लिखना ही नहीं है क्योंकि वैल्यू एग्जिस्ट ही नहीं करता। अंडर AC कंडीशंस ये शॉर्ट की तरह दिखा, ऑल दो प्रैक्टिकली RE हैज़ बिन कनेक्टेड ओवर हियर, आपका RE यहाँ कनेक्टेड है, ऑल दो आपका RE यहाँ कनेक्टेड है, लेकिन अब आपका R यहाँ पे 0 की तरह हो गया, ये समझिए, बिकॉज योर RE हैज़ बिकम पैरेलल विथ सम 0 वोल्टेज। 0 क्या है, जो कैपेसिटर लगा था वो आपका शॉर्ट हो गया। सो योर AC इक्विवेलेंट सर्किट विल लुक समथिंग लाइक दिस। सो जब भी हम एक
ट्रांजिस्टर एम्पलीफायर का सिंगल स्टेज ऑब्वियसली हम एक AC एनालिसिस करेंगे तो इस तरह से डायग्राम बनाएंगे। और एक और छोटा काम करेंगे हम कंप्लीट एनालिसिस करते समय कि ये जो मेरा पाथ है इसकी जगह पे भी मैं एक इक्विवेलेंट सर्किट ड्रॉ करूंगा। ये जो ट्रांजिस्टर आपको दिखाई दे रहा है इसकी जगह भी एक इक्विवेलेंट सर्किट बनाऊंगा जब एनालिसिस एक्चुअल एनालिसिस करूंगा तब। कौन सा इक्विवेलेंट? मैं पाई मॉडल, हाइब्रिड पाई मॉडल, आर पाई मॉडल, जो आपको याद आ रहा होगा, पाई नॉट पाई आर पाई मॉडल, ठीक है। आई होप आपको याद आ रहा होगा, मेरे क्लास मैंने इसलिए पहले पढ़ा दिया था वो क्लास, क्योंकि हमें आर पाई मॉडल या आर ई मॉडल को भी यूज कर सकते हैं। इस मॉडल को हम यहाँ पे डालेंगे और फिर एक कंप्लीट सर्किट बनेगा हमारा और फिर उसकी ऐसी एनालिसिस होगी। एंड आपको लग रहा हो कि क्या क्या कर रहे हैं, मॉडलिंग कर रहे हैं, ये बना रहे हैं, वो बना रहे हैं, बट दिस ऑल स्टेप्स आर बीइंग डन टू मेक द थिंग्स इजियर एंड सिंपलर होने के लिए काम को कर रहे हैं। और मैं आपको एक ग्लिम्स आज देना चाहता हूँ, बिकॉज मेरे पास टाइम है, एक जल्दी से ग्लिम्स दे देता हूँ जिसके बेसिस पे हम नेक्स्ट क्लास में एनालिसिस करेंगे। हमने क्या देखा यहाँ पे, जल्दी से देख लो, यहाँ पे मैंने V in दिया हुआ है, ठीक है। और वो आगे जाके मेरा क्या है, यहाँ पे आगे जाके R1 R2 रेजिस्टेंस है। R1 R2 को मैं इस तरह से इतना लंबा चौड़ा नहीं ड्रॉ करूँगा। R1 पैरेलल R2 एक रेजिस्टेंस का तरह काम करेगा, ऐसे ड्रॉ करूँगा, ठीक है। आगे जाके क्या है, डायरेक्ट ट्रांजिस्टर है मेरा, तो आपको याद आता होगा ट्रांजिस्टर का जो मॉडल होता है वैसे होता है, आर पाई मॉडलिंग होती है। यहाँ पे एक करंट दिखाया जाता है जो कि GM VV से दिखाया जाता था, आपको सब याद आता होगा। ऐसे बेस करंट आता है, AC में स्मॉल दिखाएंगे ऑब्वियसली, इधर में IC करंट आएगा, ठीक है। ये दोनों कनेक्ट हो जाएगा। और चूंकि मेरा कैपेसिटर की वजह से क्या हो रहा है, RE मेरा शॉर्टेड है, तो RE मेरा इस तरह से दिखाया जाएगा, मतलब RE दिखाई नहीं जाएगा, एमीटर इस तरह से होगा, ठीक है। आप चाहो तो इसको एक कंप्लीट लाइन भी ड्रॉ कर सकते हो, डज नॉट मैटर, एक ही बात है। अर्थ ये भी ग्राउंडेड है इसीलिए, और इस तरह से मेरा दिखाया जाता है कंप्लीट। यहाँ पे मैं अपना आउटपुट लेता हूँ, ठीक है, वोल्टेज का। और समथिंग लाइक दिस आपका ये जो डायग्राम बनाया, और आप बोलोगे सर RC और RL कहाँ गया, तो ओके नो प्रॉब्लम, आप यहाँ पे RC ड्रॉ कर लो। RC और RL को अलग से ड्रॉ नहीं करेंगे, RC पैरेलल विथ RL ड्रॉ करेंगे, वही मेरा यहाँ पे ड्राइंग बनेगा। और RC सिर्फ RL अगर आपको बोला गया कि ओपन सर्किटेड है, RL नहीं डायग्राम में दिखाया गया, तो नहीं, कोई बात नहीं। मेरे इस मेन डायग्राम में RL था इसलिए मैंने RL दिखाया, बट मेन डायग्राम जैसा होगा उसके अकॉर्डिंग RL यूज किया जाएगा, ठीक है। सो समथिंग लाइक दिस विल बिकम माई इक्विवेलेंट, कंप्लीट इक्विवेलेंट सर्किट, AC इक्विवेलेंट सर्किट फॉर माई AC एनालिसिस। और मैं यहाँ से गेन निकालूंगा, विल सी इन द नेक्स्ट क्लास। एक और छोटा सा बात बता दूं कि सपोज कोई कहता है कि ये कैपेसिटर कनेक्ट ही नहीं करता, शुरू से वो कैपेसिटर कनेक्ट ही नहीं किया है, तो AC कंडीशन में फिर ये शॉर्ट सर्किट भी नहीं होगा। जब शॉर्ट सर्किट नहीं होगा तो RE विल बी देयर, सो विल ऑल्सो see those examples in which my RE has not been connected with CE, मतलब मैंने बाईपास कैपेसिटर नहीं दिया अगर, तो यहाँ पे बाईपास कैपेसिटर अगर नहीं दोगे तो वो कैपेसिटर का कोई काम ही नहीं रहेगा, तो शॉर्टिंग भी नहीं होगा। इन दैट केस यहाँ पे RE मेरा एग्जिस्ट कर रहा होगा स्टिल, तो यहाँ पे भी RE दिखा सकता हूँ डिपेंडिंग ऑन व्हाट आई हैव बीन गिवन टू डू। सो वो भी हम देखेंगे, ठीक है। तो ये वाला एक डायग्राम हम एनालाइज करेंगे एंड दैट विल लीड टू आवर AC analysis. So we'll see that in the next class. That is very interesting class, and I think the most important topic of this whole series. Okay, thank you so much. I hope आपको काफ़ी यूजफुल रहा होगा ये क्लास।